بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال الله تبارك وتعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم حضرات علماء کرام حاضرین مجلس نوجوانوں اور بزرگوں پردہ نشین خواتین اسلام ماں اور بہنوں مدرسہ تفہیم القرآن کا یہ جلسہ دستار بندی جس میں جلسہ دستار بندی کے ساتھ ساتھ ایک عنوان عظمت صحابہ کرام بھی لگا ہوا ہے اور ابھی آپ نے بہت قیمتی بیان بھی سنا اور نعت پاک اور منقبت کا نذرانہ بھی پیش کیا گیا اور میرے بعد ابھی دو مقرر اور ہیں جن کے قیمتی بیانات ہونے ہیں مجھے حکم ملا میں حاضر ہو گیا آپ کے سامنے بیٹھ گیا دعا فرمائیے اللہ پاک کچھ کام کی باتیں کہلا لے جو میرے لیے بھی مفید ہوں اور آپ کے لیے بھی مفید ہوں اللہ تعالیٰ نے جو ہمارے مالک ہیں خالق ہیں رب ہیں پروردگار ہیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کی نجات اور فلاح کے لیے اور ان کو دنیا اور آخرت میں کامیاب زندگی دینے کے لیے نبیوں رسولوں اور پیغمبروں کا سلسلہ شروع فرمایا اور سب سے آخر میں اپنے آخری پیغمبر اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرما کر آپ پر نبوت کی اور شریعت کی تکمیل فرما دی اور آپ کو خاتم النبیین بنا کر اعلان کر دیا کہ اب قیامت تک کوئی دوسرا نیا نبی نہیں پیدا ہوگا آپ کو پوری دنیا کے لیے نبی بنایا اور قیامت تک کے لیے نبی بنایا اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی ماننا اور آخری نبی ماننا یہ ہمارا ایمان ہے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نبی مانے لیکن آخری نبی نہ مانے تو وہ مسلمان شمار نہیں ہوگا اور مسلمان گھر میں پیدا ہو کر خدا نہ خواستہ اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور نبی کے آنے کا اس نے نظریہ بنا لیا تو وہ ایمان سے باہر ہو کر مرتد ہو جائے گا اللہ پاک ہم کو آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات پر چلنے اور آپ کو نبی اور مرتے دم تک آخر نبی ماننے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے 125,000 نبی رسول پیغمبر بھیجے ہر نبی نے آ کر اللہ کی بات اللہ کا پیغام دین لوگوں کو بتلایا اور بھٹکے ہوئے انسانوں کو شیطان کی طرف جانے والے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا شریعت کی طرف بلایا ان کو راہ حق دکھلایا راہ ہدایت کی طرف لائے جنت کا راستہ دکھلایا جہنم و دوزخ کے راستے سے روکا ہر پیغمبر نے آ کر اللہ کا پیغام پہنچایا ہر نبی نے لیکن ایک عجیب بات ہوتی رہی اور وہی میرا اس وقت کا موضوع ہے ارادہ تھا قرآن کی فضیلت حافظ قرآن کی فضیلت لیکن وہ ہم اپنے بات کے مقررین کے لیے چھوڑتے ہیں اس لیے کہ اس عنوان میں ایک عنوان بہت اہم عنوان لگا ہے عظمت صحابہ اس کو پیش نظر رکھیے اس عنوان کو اور اس کے بعد جو ہم کہہ رہے ہیں اس کو ذرا خاص توجہ کریں توجہ سے تو بیٹھیں گے آپ لیکن خاص پوری اپنے دماغ کی صلاحیتیں ادھر لگا کر
और ये नियत करके सुनिए कि इंशाल्लाह इसको हम सिर्फ याद नहीं रखेंगे बल्कि अपने घर में अपनी बहू बेटियों को, अपने बच्चों को, अपने घर के एक एक फर्द को ये बात बतलाकर उनका जहन भी पुख्ता और ईमानी बनाएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जितने अंबिया इकराम इससे पहले आए उन्होंने आकर के अल्लाह का दीन लोगों तक पहुंचाया, वो गए शैतान कूद पड़ा और शैतान ने पूरी ताकत लगाकर नबी जो तरीका अल्लाह की तरफ से दे के गए थे उसको या मिटा दिया या उसमें मिलावट करवा दी और नतीजा यह हुआ कि कुछ दिन के बाद एक पीढ़ी दो पीढ़ी गुजरी और नबी जो दीन लेकर आए थे वो दीन गुड़मुड होकर के उसके अंदर हक और बातिल से जो झूठ मिल करके ये फैसला करना मुश्किल हो गया कि इसमें हक क्या है और बातिल क्या है। बात समझे आप? ये शैतान ने काम किया। दूसरे नबी आ गए, उन्होंने आकर फिर चटनी की, दूध का दूध और पानी का पानी अलग किया। जब तक अल्लाह को मंजूर हुआ उन्होंने अल्लाह का पैगाम पहुंचाया, लोग ईमान लाए नहीं लाए वो महरूम हुए, वो गए, फिर शैतान ने अपना काम कर दिया। क्यों कर दिया, कैसे कर दिया, ये बात नोट कर लीजिए। अल्लाह ताला ने पिछले जितने नबी भेजे और नबी जो जो पैगाम लेकर आए उन सारे पैगामात और अहकामात की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने नहीं लिया। अल्लाह ने कहीं किसी पैगंबर के साथ ये ऐलान नहीं किया कि देखो हम तुम्हारे तुमको भेज रहे हैं और तुम्हारे जितने अहकामात हम तुमको हम दे रहे हैं इसकी हम हिफाजत करेंगे, नहीं। हवाले कर दिया, नबियों के हवाले किया। एक एक वक्त में 70-70 पैगंबर दुनिया में रहे, एक नबी एक पैगाम देके गए, बाद में दूसरे नबी आकर उस पैगाम की हिफाजत में लगे रहे, सिलसिला चलता रहा। नबी आते रहे गए और शैतान अपनी हरकत करता रहा, दीन में बिगाड़ पैदा करता रहा। अब नंबर आया आखिरी नबी के आने का, वो नबी जिन पर नबूवत मुकम्मल हो रही, वो नबी जिन पर शरीयत मुकम्मल हो रही, वो पैगंबर जिन पर दीन इस्लाम की आखिरी हद हो रही कि अब इस नबी का दीन कयामत तक के लिए है और अब कोई नबी आएगा नहीं, अब ये कुरान कयामत तक के लिए, अब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत कयामत तक के लिए, आपका लाए हुआ दीन और आपके लाए हुए शरीयत कयामत तक के लिए और अब कोई नबी आने वाला नहीं, ये हमारा ईमान है। और यह ऐसा ईमान है कि अगर इस पर जरा सा भी शुबा हुआ तो ईमान से बाहर हो जाएंगे। अब क्या होगा? अगर अब ये नबी दुनिया से गए तो शैतान ने जिस तरह आज तक हरकतें की 1,25,000 नबियों के साथ, तो वो तो बात नहीं है कि तो अल्लाह से कसम खा के आया और क्यामत तक की मोहलत दे के आया है। अब अगर शैतान ने कोई मिलावट कर दी और शैतान ने दीन में कोई बिगाड़ पैदा कर दिया और शैतान ने दीन को गुटमुट कर दिया तो क्या होगा? कौन इसलाह करेगा? कौन तय करेगा कि हक क्या है, बातिल क्या है, सच क्या है, झूठ क्या है? पिछले नबी गए गड़बड़ी हुई तो दूसरे नबी आ गए, वो नबी गए गड़बड़ी हुई तो तीसरे नबी आ गए, वो नबी गए गड़बड़ी हुई तो चौथे नबी आ गए। बात समझ रहे हैं ना? लेकिन अब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी आने वाला, अब अगर शैतान ने गड़बड़ी कर दी और शैतान बाद नहीं आएगा, उसका तो मिशन यही है, अल्लाह से कसम खा तो क्या हो? सवाल समझे, सवाल समझे कि नहीं समझे? सादा सादा सवाल है, सब समझ गए? हाथ उठा के बताओ ये सवाल कौन कौन समझा? बस इसी का जवाब आपको देना है। अब आइए आप, ये एक सवाल कायम हुआ, पिछले नबी गए दीन में शैतान ने गड़बड़ी की, दूसरे नबी आ गए उन्होंने हक और बातिल को अलग अलग कर दिया, वो नबी गए दीन में शैतान ने गड़बड़ी की, तीसरे नबी आ गए, 1,25,000 नबी आए उन्होंने आकर छटनी कर दी, सच और गलत अलग अलग कर दिया, अब आखिरी पैगंबर आ रहे हैं जो आलमी पैगंबर है, जो आफाकी पैगंबर है, जो कयामत तक के लिए पैगंबर है, जिनका दीन आखिरी दीन, जो नबी आखिरी नबी, अब कोई दूसरा नबी नहीं आएगा। अब अगर शैतान गड़बड़ कर दे तो क्या होगा?
सवाल समझ गए? अब सुनो, अब ये होगा कि अल्लाह ताला ने पिछले अंबिया इकराम के साथ तो ऐलान नहीं किया, लेकिन इस दिन के साथ रब्बुल आलमीन का ऐलान है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा वा इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने ये जिक्र कुरान उतारा और हम इसकी हिफाजत करेंगे। क्या कहा? जब कुरान की हिफाजत होगी तो जिस पैगंबर पर कुरान उतरा उस पैगंबर की हिफाजत नहीं होगी, उस पैगंबर ने जो कुरान की तशरीह की उसकी हिफाजत नहीं होगी। अब जब अल्लाह ताला ने ऐलान कर दिया कि इस दीन की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी, तो अब शैतान की ये औकात नहीं कि दीन को मिटा दे, गड़बड़ी करेगा, बहुत से लोग बहकेंगे, लेकिन सिरे से असली दीन गायब हो जाए, मिलावट पैदा हो जाए और ये समझना मुश्किल हो जाए कि सच क्या है गलत क्या है, अब ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? जिम्मा लिया है रब्बुल आलमीन ने, कायनात के मालिक और खालिक ने कुरान पाक में ऐलान करके, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने जिक्र को उतारा है और हम इसकी हिफाजत करेंगे। आई समझ में बात? लेकिन ये दुनिया दारुल असबाब, अल्लाह ताला फरिश्तों को नहीं भेजेंगे, दीन की हिफाजत होगी और हिफाजत हमसे आपसे होगी, किससे होगी? फरिश्ते नहीं उतरेंगे दीन की हिफाजत के लिए। तो अल्लाह ताला ने जो निजाम बनाया है दीन की हिफाजत का, भाई इसको गौर से समझना, यही मुझे कहना है खाली, इसके बाद मैं आखिर दावाना कह दूं तब भी हमारी बात मुकम्मल है, लेकिन थोड़ी सी और तशरीह कर देंगे। अल्लाह ताला ने दीन की हिफाजत का जो निजाम बनाया है, अपने आखिरी पैगंबर की नबूवत का, अपने आखिरी पैगंबर की शरीयत का, अपने आखिरी पैगंबर उतरने वाली किताब कुरान पाक का, जो अल्लाह ताला ने निजाम बनाया है, उस निजाम का नाम है हजरत सहाबाए किराम। आई समझ में बात? नज़मत सहाबा लगा है, हिफाजत दीन के निजाम का नाम है हजरत सहाबाए किराम। यही वजह है तो कुरान का ऐलान सुन लो और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ऐलान सुन लो। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जरा गौर से सुनना याद रखना, आका फरमाते इज़ा रायतुमुल लज़ीना यसुब्बूना अस्हाबी फ़कूलू लानतुल्लाहि अला शर्रिकुम, जब तुम देखना किसी शख्स को कि मेरे किसी सहाबी को बुरा कह रहा है, तो तुम उससे कहना अल्लाह की लानत हो तुम्हारी शरारत। अल्लाह की लानत मालूम है? लानत से बड़ी कोई दूसरी बददुआ नहीं है, ये याद रखना, लानत से बड़ी कोई दूसरी बददुआ नहीं है। अल्लाह ताला ने जब शैतान को दरबार से निकाला तो लानत भेजी है, उखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम व इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, निकल जा यहां से, तो मर्दूद है और तुझ पर मेरी लानत है क़यामत तक। और उल्मा इकराम ने मसला लिखा, किसी मुसलमान का नाम लेकर उस पर लानत भेजना जायज नहीं। किसी मुसलमान का नाम लेकर उस पर लानत क्यों? जितना गुनहगार हो, गौर से सुनो, जितना पापी हो, शराबी हो, कबाबी हो, अगर ईमान उसके पास है तो मरने के बाद अल्लाह रहमत फरमा दे किसी अमल के तुफैल में, पैगंबर की सिफारिश हो जाए, आलिम हाफिज की हुफाज जैसे 10 लोगों से सिफारिश करते हैं कोई उसका नेक का, वरना कम से कम अपने गुनाहों के सजा के लिए जहन्नम में डाल दिया जाए, लेकिन एक दिन जहन्नम से निकाल कर जन्नत में जाएगा। और लानत नाम है कि कभी जन्नत न मिले, लानत कैसी बदुआ है? हमेशा की अल्लाह की रहमत से महरूमी। और अगर ईमान बचा कर गया, जितना भी गुनहगार हो, ये और बात है कि गुनाहों की वजह से ईमान खतरे में पहुंच जाता है, लेकिन अगर ईमान बचा कर गया तो गुनाहों के एतबार से बहुत मुमकिन है कि आखिर में और कोई काम न बन पड़े तो जहन्नम में डाल दिया जाए, लेकिन जहन्नम में वो पाक साफ करने के लिए डाला जाएगा, और जब उसके गुनाहों के बकदर सजा हो जाएगी तो निकाल करके फिर जन्नत पहुंच जाएगा। जब वो जन्नती है तो लानत उस पर नहीं भेजी जा सकती, लानत तो नाम है उस पर दुआ का कि कभी जन्नत न मिले। बात समझे? और अल्लाह के नबी क्या फरमा रहे हैं? किसी सहाबी के बारे में जबान दराजी करने वालों के बारे में नबी क्या फरमा रहे हैं? इज़ा रायतुमुल लज़ीना यसुब्बूना अस्हाबी, जब तुम देखो किसी शख्स को कि मेरे किसी सहाबी को बुरा कह रहा है, तो तुम कहो अल्लाह की लानत हो तुम्हारे ऊपर, यानी ये इतना बदबख्त है कि सहाबा इकराम की बदजबानी के बाद इसका ईमान सलामत नहीं रह सकता।
पैगंबर फरमा रहे हैं। जो बड़ी बड़ी गालियां सुनकर दुआएं देते थे, पत्थर खा के दुआएं देते थे, जिन्होंने पैगंबर के साथ दुश्मनी की उनको पैगंबर ने अपने गले से और सीने से लगाया। लेकिन सहाबे इकराम का मामला यह है कि नबी फरमा रहे कि किसी सहाबी को बुरा भला कहे तो कहो अल्लाह की लानत तुम पर, इतना बड़ा जुर्म है। क्यों? ये अल्लाह की हिफाजत का इंतजाम। आइए समझे, समझे मुख्तसर लफ्ज में, बहुत शॉर्टकट आपको समझाएंगे, लंबी बात नहीं। आप तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी के इस दीन को जब आपको आलमी नबी बनाया और क़यामत तक, तो इस दीन की हिफाजत के इंतजाम प्यारे आका के आने से पहले, आका तो आका, आका के इन शागिर्दों के आने से पहले अल्लाह ताला ने आका के इन शागिर्द जिनको साहबे इकराम कहते हैं इनका तस्करा पिछली आसमानी किताबों में किया। किसमें किया है? अभी ये पैदा नहीं हुए, ये नहीं इनके बाप नहीं पैदा हुए, अभी इनके दादा नहीं पैदा हुए, अभी इनके परदादा नहीं पैदा हुए, इनके पैदा होने से 600 साल पहले अल्लाह के पैगंबर सैयदना हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की आसमानी किताब उतर रही है इंजील। अल्लाह ताला ने अपने नबी, तो नबी का तो तस्करा है, अपने नबी के शागिर्दों का तस्करा इंजील में किया है। किसमें किया है? इंजील में। और उससे पहले सैयदना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की आसमानी किताब तौरात उतरी, जिसको हम उर्दू में तौरात कहते हैं। अल्लाह पाक ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो 1500 साल पहले दुनिया में आए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से, उन किताब में, आसमानी किताब में अल्लाह ने अपने नबी का नहीं, अपने नबी के शागिर्दों का तस्करा किया। समझ में आ रही बात? यानी इस दीन की हिफाजत के लिए अल्लाह ने इन लोगों के पैदा होने से पहले ही तय कर दिया ये मेरे नबी के चहीते बनेंगे, ये अपना सब कुछ दांव पे लगा देंगे, लेकिन इस्लाम की खिदमत करेंगे और पूरी दुनिया में फैलाएंगे। अल्लाह की हिफाजत का इंतजाम ये नहीं कि अब तक अल्लाह ने शैतान को छूट दी है, लेकिन अब आखिरी पैगम्बर के बाद उसकी छूट पर पाबंदी, अब उसको यह छूट नहीं दी जाएगी कि वो शरीयत को बदल दे और बिगाड़ दे शरीयत को। कुरान पाक में अल्लाह ने बतलाया सूरह फतह की आखिरी आयतें, मैं उन आयात का इसमें बिल्कुल ना तर्जमा करूंगा ना मजमून बयान करूंगा, खाली दलील दे रहा हूं कि अल्लाह ताला ने अपने नबी के इन शागिर्दों का तस्करा पिछली आसमानी किताबों में किया, आज भी मौजूद है बहुत सी किताबों में, लेकिन अगर वो निकाल भी देवे तो कुरान पढ़ो, कुरान में अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, सूरह फतह की आखिरी आयतें पढ़ो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये कुरान की आयत है। और उसके बाद क्या फरमा रहे अल्लाह, वल्लजीना माहू अशिद्दाउ अलल कुफार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुकआन सुज्जदा यब्तगून फज़लन मिन अल्लाही व रिज़वाना सीमाहुम फी वुजूहिहिम मिन अथरिस सुजूद। ये अल्लाह ताला ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, वो लोग जो नबी के साथ हैं, वल्लजीना माहू, वो लोग जो नबी की माइयत में और साथ हैं, कौन लोग साथ हैं? अरे कौन लोग साथ हैं? कोई तो नबी के शागिर्द हैं, अबू बकर हैं, उमर हैं, उस्मान हैं, अली हैं, तलहा हैं, जुबैर हैं, हसन हैं, हुसैन हैं, मुआविया हैं, बिलाल हैं, साद हैं, सईद हैं, सब हैं ना, हजरत आयशा हैं, हफ्सा हैं, नबी की बेटियां हैं, बीबियां हैं, वल्लजीना माहू, वो लोग जो मोहम्मद के साथ हैं, नमाज़ दुरूद शरीफ पढ़ लिया करो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो कुरान का तर्जमा कर रहे हैं उसके साथ नहीं मिला रहे, अलग से पढ़ा करो, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कुरान सुना रहा हूं, जाके देख लेना सूरह फतह की आखिरी आयतें, वल्लजीना माहू, मुहम्मद अल्लाह के रसूल है, वल्लजीना माहू, और वो लोग जो मुहम्मद के साथ हैं वो क्या है, अशिद्दाउ अलल कुफार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुकआन सुज्जद, अल्लाह तारीफ कर रहे हैं उनकी, अल्लाह उनकी खूबियां बयान कर रहे हैं, और इन खूबियों को बयान करने के बाद जो अल्लाह ने बताया, जो इस वक्त मुझे बतलाना है, अल्लाह खूबियां बयान की और खूबियां बयान करने के बाद अल्लाह कुरान में कह रहे ज़ालिका मसलहुम फित तौरा, ये इनकी मिसाल अल्लाह ने तौरात में बयान की, वह मसलहुम फिल इंजील कदरी नखरेगा छता, और उनकी मिसाल इंजील में बयान की, अगली मिसाल
तो तौरात और इंजील में मियाँ 600 साल और 1500 साल में कितनी पीढ़ियां गुजर जाती, यानी ये अबू बकर हैं, हजरत उमर हैं, हजरत उस्मान हैं, हजरत सब ये भी नहीं दुनिया में आए, न इनके बाप आए, न दादा आए, न परदादा आए, न नगर दादा, नगर दादा जितने भी अल्फाज हो सकते हैं गिन डालो उठा के। अभी ये कोई दुनिया में नहीं आए और उनका तस्करा किसमें है, इसलिए कि अल्लाह को अपने आखिरी नबी का दीन कयामत तक पहुंचाना है। शैतान की औकात इस दीन को मिटा दे, शैतान की औकात इस दीन में तब्दीली कर दे, शैतान की औकात इसमें मिलावट कर दे। नहीं, दरवाजा बंद, अब तक जो छूट दी अल्लाह ने, अब छूट पर पाबंदी। कुरान में अल्लाह ने खुद ऐलान कर दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस जिक्र को उतारा है और हम इसकी हिफाजत करेंगे। और इतना पहले से अल्लाह ने इंतजाम कर रखा है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा तो पिछली आसमानी किताबों में है। आपके मौजूदा दौर में बिरादरान वतन के पास जो किताबें हैं वैद, उनकी जो असली संस्कृत में है मियाँ, उसमें भी नबी का भी तज़किरा है और नबी के सहाबा इकराम का तज़किरा। क्यों? अल्लाह को इस दीन को महफूज करके पूरी दुनिया में पहुंचाना था और बिल्कुल हू बहू पहुंचाना था। जिस तरह पैगंबर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम किया, ठीक उसी तरह आज क्या है, खाना सुन्नत के मुताबिक, पानी सुन्नत के मुताबिक, सो सुन्नत के मुताबिक, चलो सुन्नत के मुताबिक। अभी मैं आया हूं तो कुछ बच्चे सुन्नत बयान कर रहे थे कि क्या क्या चीज किसमें सुन्नत है, क्या है नबी का तरीका। अल्लाह ताला ने ऐसे नबी को जियाले जानिसार और फिदाकार दिए कि उन्होंने अपनी परवाह नहीं की नबी की एक एक अदा। नबी मुस्कुराते कैसे थे, नबी चलते कैसे थे, नबी बैठते कैसे थे, नबी जिहाद कैसे करते थे, नबी नमाज कैसे पढ़ते थे, नबी बयान कैसे करते थे, आपके चेहरे के बाल कितने कितने सफेद, कितने आपके दाढ़ी में कितने बाल, आज जब मुस्कुराते थे तो कितने दांत खुलते थे, आप तबस्सुम किस तरह फरमाते थे। खुदा की कसम दुनिया में किसी भी शख्सियत का इसका 50वां हिस्सा भी उसकी शख्सियत का तारुफ मौजूद नहीं है और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक अदा महफूज है। शरीयत तो महफूज है ही, आपकी एक एक अदा महफूज हो। किस तरह सहाबा ने महफूज की, एक सहाबी है आपके जानिसार अब्दुल्लाह इब्ने उमर, ऊंट पर सफर करके जा रहे हैं, एक जगह पर उतरे गए आड़ में, जैसे उनको इस्तिंजे की जरूरत हो तो पेड़ के आड़ में गए और बैठे और इस्तिंजा नहीं किया, वापस आ गए शागिर साथ में, करें ये क्या किया आपने, आप उतरे और वहां जाके बैठे और उसके बाद चले आए। सुनो आशिकों की बात, सुनो आशिकों इस्लाम की हिफाजत की बात सुनो, उसी हिफाजत का जरिया मदरसे भी है, उस पर बात दूसरे उलमा करेंगे। फरमाने लगे कि एक बार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हम यहाँ से गुजरे थे, आका को इस्तिंजे की जरूरत हाजत पेश आई थी, तो उतर करके उस किनारे पे जाकर के वहाँ आका ने इस्तिंजा फरमाया था, हमें इस्तिंजा नहीं लगा था लेकिन सोचा आका के इस अदा की नकल उतार ले, इसलिए गए और जाकर वहां बैठे और चले आए ताकि प्यारे आका की नकल उतार कर सवाब पाए। इस तरह उन्होंने इस्लाम की हिफाजत की। अल्लाह ताला ने इनका तज़किरा, अभी हजरत उमर पर बहुत शानदार मनकबत पेश कर रहे थे हाफिज सोहेब, आपको मालूम है किस तरह अल्लाह ने इनका तस्करा किया। पिछले मैं हिफाजत दीन के हवाले से बात कर रहा हूं, अजमत साहबा को छोटा मोटा उन्वान नहीं है, ये हिफाजत दीन का उन्वान। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने उस दौर में, जबकि अभी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान नहीं किया था, अभी पहली वही नहीं आई थी, अभी आप मक्के में मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं थे बल्कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह थे, क्या थे तो कुछ अस्करे ही नहीं भाई, तो वही उतरने के बाद फिर आपने लोगों को जमा किया, बुलाया, ईमान लिया और लाने वाले ईमान लाए और न लाने वाले नहीं लाए, सब कुछ हुआ। अभी कोई तस्करा नहीं, अभी आप मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह, कोई जिक्र ही नहीं। उस जमाने में सैयदना उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु एक सफर पे गए, मुल्क यमन या मुल्क शाम। एक गिरजा, गौर से सुनना, एक गिरजा घर था, क्या गिरजा घर, ईसाइयों का इबादत खाना, तो उसकी आड़ में अजनबी थे अरब, ऐसे ही बिल्कुल सादा मिजाज हुआ करते थे, हटो बच्चों तो होता नहीं था। उसकी दीवार की आड़ में कोई चबूतरा रहा हो या कोई जमीन रही हो, वहां पर आराम करने के लिए लेट गए, आंख लग गई सो गए।
गिरजा घर का पादरी निकला, मजहबी रहनुमा, कहीं जाने के लिए निकला। उसकी निगाह पड़ गई कि एक मुसाफिर सो रहा है कोई, देखा तो रुक गया, गौर से सुनना, याद रखना इसको, भूलना नहीं, रुक गया। अब चेहरा देखा उसने हजरत उमर का, ये नहीं पहचानता कि ये कौन है, चेहरा देखा, पैर देखा, फिर चेहरा देखा, फिर पैर देखा, और उसके बाद पलट करके अपने गिरजा घर में गया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वहां से अपनी मजहबी किताब निकाल के लाया, अपनी मजहबी किताब निकाल के लाया, पादरी ईसाई मजहबी रहनुमा, और किताब लाके उसने कोई सबक खोला और किताब देखी, और किताब देखने पर फिर हजरत उमर का चेहरा देखा, फिर हजरत उमर का पैर देखा, और अपना किताब देख रहा है, उनको देख रहा है, किताब देख रहा है, बन की किताब अंदर जाके रखी। और बाद में हजरत उमर को उठाया, एक सादा कागज लाया और एक कलम लाया, इसको नहीं मालूम ये कौन है, अजनबी है कहीं के, और कलम लाके कहते हैं कि साहब आप इस कलम में लिख दीजिए कि ये पूरा इलाका हमने तुमको बख्शा। क्या लिख दीजिए, अब आप बताइए, आप यहाँ आए हैं, कोई आपके पास आ जाके लिख दो कि साहब अजगमा पूरा हमने तुमको दिया, तो आप क्या कहेंगे, कुछ पागल वागल है क्या, कहेंगे आप तो किरे कह गया, लोग पूछेंगे आप, बोला ना अख्तर साहब ने कि यार ये क्या है, कुछ सनकी है क्या। हजरत उमर भी हंसने लगे, वो समझे कि मजाक उड़ा रहा है कि हमारी दीवार के नीचे क्यों लेटे, तो माजरत की भाई अगर आपको तकलीफ हुई तो मैं माफी चाहता हूँ, नहीं लिख के दो, अब कुछ समझ ही में ना आवे जबरदस्ती, वो क्या कहलाते हैं कि हलवाई की दुकान दादाजी का फातिया, पीछे पड़ गया। तो हजरत उमर ने कहा लो भैया लिख के देते, एक अजनबी मुसाफिर, एक अजनबी शख्स को लिख के दे रहा है कि हमने ये इलाका तुमको दिया। मालूम है फिर क्या हुआ, प्यारे आका ने नबूवत का ऐलान किया, हजरत उमर तलवार लेके निकले, फिर ईमान लाए, और फिर जो हुआ जो मकाम आया उस पर फिर कभी, फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के प्यारे हुए, फिर अबू बकर सिद्दीक आए, अबू बकर सिद्दीक भी चले गए, फिर हजरत उमर के खिलाफत का दौर आया, और उसके बाद बैतुल मक़दिस की फतह करने की बात आई, इस्लामी फौजें बैतुल मक़दिस को मुहासरा किए हुए घेर रहे हैं, महीनों गुजर गए बैतुल मक़दिस फतेह नहीं हो रहा। उन्होंने कहा बात करेंगे, सिपह सालार पहुँचते हैं, वहाँ के बड़े बड़े पादरी ईसाई मजहबी रहनुमा, वो पादरी को देखते हैं, कहते नहीं, वो साहबी को देखते हैं, नहीं चलो हटो तुमसे बात नहीं करेंगे, लड़ाई करेंगे। दूसरे साहबी जाते हैं, उनको देखा चलो हटाओ लड़ाई नहीं करेंगे, अपने अमीर को बुलाओ। फिर वो बहुत मशहूर वाकया है, हजरत उमर को तिलक दी जाती है, हजरत उमर चलते हैं मदीने मुनव्वरे से मुल्क शाम के लिए, फिलिस्तीन के लिए, ऊँट पर सवार होते हैं, थोड़ी देर खुद बैठते हैं, थोड़ी देर अपने गुलाम को बैठाते हैं, खुद बैठते हैं, गुलाम को बैठाते हैं, अल्लाह का ऐसे इम्तिहान लेते हैं मियाँ, जो जितना बड़ा होता है उतना ही बड़ा इम्तिहान होता है। जब उनके सरहद में दाखिल हो रहे हैं तो बारी है गुलाम के बैठने की, और हजरत उमर के नकेल पकड़ने की, आज ही दुनिया का बादशाह हजरत उमर के पास जो ताकत थी उस दौर में, जो बादशाह आज दुनिया में किसी मुल्क के पास इतनी बड़ी ताकत नहीं है, और वो नकेल पकड़े हुए ऊंट की, और गुलाम और खादिम, गुलाम भी वो खुशामद कर रहा होगा, नहीं मान रहे, सहाबा इकराम आ गए, हजरत ऊंट छोड़कर घोड़े में बैठे, हजरत जरा अच्छे से कपड़े पहन लीजिए, इसलिए कि ये बड़े बड़े बादशाह और ईसाई मजहबी रहनुमा वो फसील पर बैठे हुए अपनी किताब खोले बैठे, मियाँ किताब खोले अपनी मजहबी, यहाँ कहा जा रहा है कपड़ा बदल लीजिए, मना कर दिया। ओहो इतनी जल्दी तुम लोग इतना बदल गए, हमको अल्लाह ताला ने, हम चरवाहे थे, हमको जानवर भी चराना नहीं आता था, जैसे तुमने फरमाया अल्लाह ताला ने अपना नबी भेजा, और उस नबी के सदके में हमको ये इज्जत मिली, तुम इन कपड़ों में इज्जत समझने लगे, तुम इन सवारियों में इज्जत समझने लगे, हमारी इज्जत न कपड़ों में है, हमारी इज्जत न सवारियों में है, हमारी इज्जत मोहम्मद रसूलुल्लाह की गुलामी में, ये हमारी इज्जत का सरमाया। वहां गए तो मजहबी रहनुमा किताब खोले बैठे हुए थे, उन्होंने अपनी किताब खोली और हजरत उमर को देखा, आने की अदा देखी, चेहरा मोरा देखा, तो मालूम हुआ पिछली मजहबी किताबों में इस बैतुल मक़दस को फतह करने वाले का पूरा हुलिया, लिबास, सवारी, आने का अंदाज सब लिखा है। तारीख का मशहूर तरीन वाक्या है कि ईसाइयों ने दरवाजा खोला और आकर के बिना लड़े हुए हजरत उमर के हवाले चाबी कर दी। क्या हुआ,
महीनों से तो तुम लड़ाई लड़ रहे थे, हुआ क्या? कहले हमारी मजहबी किताब में लिखा है कि इस हुलिया का जो शख्स आएगा वो इस इलाके को फतह करेगा, तो हम अपनी जान प्यारी है ये चाबी लो, ये इलाका तुम्हारा। मियां इतनी तफसीली वाकियात, आगे भी क्या हुआ? बैतुल मक़द्दस फतेह हो गया, हजरत उमर को चाबियां मिल गई, तो वो बुड्ढा जिसने उस इब्तदाई जमाने में कहा था लिख दो कि ये इलाका हमने दिया, वो जिंदा था, वो निकल के आया और आकर कहा देखिए साहब ये आपकी तहरीर है और आपने हमको ये इलाका अपने कलम से लिख के दिया। इतनी तफसील मौजूद है पिछली आसमानी किताबों में, क्यों? अल्लाह की हिफाजत का इंतजाम है कि अब आखिरी पैगंबर आए हैं, इनकी नबूवत क़यामत तक के लिए, शरीयत क़यामत तक के लिए, कुरान क़यामत तक के लिए, तो अल्लाह ने वो अहबाब वो सहाबा वो शागिर नबी को दिए कि ये सब कुछ कुर्बान कर देंगे मगर इस्लाम को कुर्बान नहीं करेंगे। इसलिए अगर कभी दुनिया में हमारा आपका किसी का इख्तलाफ हो जाए, हक क्या है सच क्या है, तो चलो नबी के दरबार में और नबी के शागिर्दों के दरबार में, वहां जो मिले वो ले लो, वहां से जो कट हो जाए कट हो जाए। ये है सहाबाए किराम, तो अल्लाह ने हिफाजत का वादा किया। अब क़यामत तक कुरान पाक की हिफाजत का वादा, तो अल्लाह ताला ने दुनिया को दारुल अस्बाब बनाया है, अल्लाह ने कुछ बंदों को मुंतखब किया, वो तो सहाबा का जो मकाम है हम इससे आगे नहीं बहुत, कितनी कुरान की आयतें हैं, मैंने खाली एक 100 की एक आयत सुना दी, एक नबी का फरमान कि जब तुम देखो कि मेरे क्यों ये सहाबा मुहाफिज़े दीन है, अल्लाह के मंसूबे में इनके पैदा होने से पहले ये अपने नबी की शागिर्दी के लिए और इस्लाम की हिफाजत के लिए और इसके तहफ्फुज़ के लिए और पूरी दुनिया में कुरान और नबी का तरीका पहुँचाने के लिए ये पहले से तय है, तो अब इनकी शान में जो गुस्ताखी करे वो शैतान होगा कि नहीं होगा, इनके सिलसिले में जो उंगली उठावे वो शरीयत का बागी होगा कि नहीं होगा। इसलिए प्यारे आका फरमाते हैं तुम किसी को देखो, कोई भी हो, कितना बड़ा अल्लामा हो, यहाँ अल्लामा गिरी नहीं चलेगी, क्या तुम देखो किसी एक सहाबी के बारे में भी शान में गुस्ताखी कर रहा है तो कहो अल्लाह की लानत है तुम्हारी शरारत पर, तुम्हारी काबिलियत तुम्हारी जेब में। हमें काबिल लोग नहीं चाहिए, हमें मोमिन चाहिए, हमें नबी के गुलाम चाहिए, हमें कुरान के और सहाबा के गुलाम चाहिए, हमें काबिल, हमें कोई बहुत बड़े मुफक्किर और बहुत बड़े मुहद्दिस और मुफस्सिर नहीं चाहिए, हमें नबी का गुलाम चाहिए। अब कुरान की हिफाजत भी अल्लाह ने जब कहा तो सीना बसीना, अभी सागर मल्लामी हाफिज फखरुद्दीन साहब सुना रहे थे कि कुरान चलता चला आ रहा है, अल्लाह ताला ने अपने बंदों में से कुछ बंदों को चुना, किसने चुना? अब हो सकता है जो हाफिज तुम्हें वो समझते होंगे कि आ गए मदरसे में, अम्मा अब्बा के पास खाने को नहीं था तो मदरसे में चले आए हाफिज हो गए, हाँ ये सुना हमने, ये जुमले बाद लोगों से सुने हमने कि क्या बताया, जिनके पास खाने को नहीं है वो मदरसे में भेज देते हैं। मैंने एक जगह कहा था कि याद रखना इस जुमले का जवाब तुम्हें मरने के बाद आखिरत में देना पड़ेगा, आज कह लो जो कहना, आज मुंह में जबान है कह लो जो कहना, लेकिन मरने के बाद अंदाजा लगाए रहना कि जब अल्लाह सवाल करेगा जी हमारे मुंतखब करदा बंदे तुमने उनको गुर्बत का ताना दिया था, तुमने ये ताना दिया था खाने को नहीं था तो हाफिज जी हो गए, खाने को होता तो वकील होते, डॉक्टर होते, इंजीनियर होते, एमपी होते, एमएलए होते, तुमने ताना दिया था तुमको मालूम था, हमने अपने दीन की हिफाजत के लिए इनके सीनों को चुना है, इनसे ज्यादा पवित्र और इनसे ज्यादा मुकद्दस और इनसे ज्यादा मर्तबे वाला दुनिया में कौन है जिसको अल्लाह अपने पाक कलाम की हिफाजत के लिए चुन ले, इनसे बड़ा मालदार कौन है, कुरान से बड़ी दौलत दुनिया में कोई है, बड़े बड़े बादशाहों के पास, बड़े बड़े फुजरा के पास, बड़े बड़े सरबराहों से बड़े सालारों के पास, बड़े बड़े सनतकारों और ताजरों के पास वो दौलत सब मिट जाएगी अगर बाकी रहने वाली दौलत है तो कुरान की दौलत, इनसे बड़ा को दौलत बंदे अल्लाह ने चुना। दारुल अस्बाब में अल्लाह ने कहा आओ मेरे बच्चों ये तुम हमारा अल्लाह का कलाम, अल्लाह कुरान में फरमा रहे इसको हम पहाड़ पर अगर उतार देते तो कुरान के अंदर जो अल्लाह का जलाल है और कुरान की जो अजमत है और कुरान का जो बोझ है अल्लाह कुरान में कह रहे हैं अगर हम इसको पहाड़ पर उतार दें, لو انزلنا هذا القران على جبل اگر ہم اس قران کو پہاڑ پہ اتار دیتے لرائته خاشعا متصدیا من خشیت اللہ تو آپ دیکھتے کہ وہ اللہ کے خوف سے ٹوٹ کے بکھر جاتے قران کے بوجھ کو
पहाड़ नहीं उठा सकता था, और ये मासूम छोटे छोटे बड़े बड़े बच्चे उठाने में इनकी औकात थी। खुदा की कसम, ये अल्लाह की तौफीक, अल्लाह का इनाम, ये अल्लाह की हिफाजत का इंतजाम है। अल्लाह ने कहा था हमने उतारा है इस जिक्र को, हम इससे हिफाजत करेंगे, तो देखो इस तरह हिफाजत करें। बड़े बड़े पहलवानों से हिफाजत नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े दौलतमंदों से हिफाजत नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े गुजरा से हिफाजत नहीं करवाएंगे, बड़े बड़े सिपे सालार। दुनिया का कायदा यह है कि कोई कीमती चीज होती है तो उसकी हिफाजत के लिए बड़े मजबूत हट्टे कट्टे लोग रखे जाते हैं। वजीर आजम की हिफाजत के लिए कौन होता है? स्पेशल फोर्स होती है, जिनकी अलग से ट्रेनिंग होती है। एक एक आदमी पर लाखों लाख रुपए खर्च होते हैं। क्यों? वजीर आजम मुल्क का सबसे कीमती आदमी है, सदर जमहूरिया मुल्क का सबसे कीमती आदमी है, तो उनकी हिफाजत के लिए कितने ट्रेनिंग याफ्ता मजबूत लोग रखे जाते हैं और मुसल्ला लोग रखे जाते हैं। लेकिन अल्लाह का निजाम देखो। अल्लाह ने कहा हम इस पाक कलाम की हिफाजत के लिए सिपे सरदारों को नहीं, वजीरों को नहीं, बड़े बड़े बादशाहों को नहीं, बड़े बड़े पहलवानों को नहीं, छोटे छोटे बच्चों को चुन करके उनसे अपने पाक कलाम की हिफाजत करवाएंगे। हमारी कुदरत तो देखो, हमारी कुदरत तो देखो। तो हिफाजत का इंतजाम, हाफिज बनना आसान बात, और मरने के बाद क्या मिलेगा ये गरीब है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हाफिज कुरान नहीं, अगर नबी पर ईमान है, और यकीनन नबी की बात ही पर ईमान है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं, इनकार नहीं, आपकी बात पर कोई शुबा करे तो ईमान से बाहर हो जाएगा। हजार मरतबे किसी को गरज है कि जन्नत चाहिए तो नबी के दामन से वाबस्ता हो जाए। नबी की बातों पर 100% हमारी आंखें गलत देख सकती हैं, हमारे कान गलत सुन सकते हैं, लेकिन खुदा की कसम प्यारे आका की बात गलत नहीं हो सकती। एक मौके पर मैंने सुना किसी आलिम से कि हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला ने, जिनसे आका के सारे बेटे बेटियां हुई, एक एक मारिया कब्जिया से भी हुए, तो आपको मालूम है कि जो बेटे हुए बचपनी में इंतकाल हो गए, दो हुए या तीन हुए, तो एक मौके बहुत गौर से सुनना, ये भी याद रखने की बात। सोना क्या सोने और चांदी से भी ज्यादा कीमती बात। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खदीजा तुम्हारे बच्चे जन्नत की क्यारी में खेल रहे। कहां खेल रहे? कहो तो तुम्हें दिखला दे। तुम्हारे गौर से दुनिया की बड़ी अहम बात सुनाना हूं, अल्लाह हमें इस ईमान का कोई हजारवां हिस्सा दे दे। तुम्हारे बच्चे जन्नत की क्यारी में खेल रहे, कहो तो तुम्हें दिखा दूं। तो कौन नहीं चाहेगा अपने बच्चों को जन्नत की क्यारी में खेलते हुए? हजरत खदीजा ने इनकार कर दिया कि नहीं, दिखने की जरूरत नहीं। खवातीन को मालूम होगा खदीजा ये क्या किया तुमने, खदीजा ये क्या किया तुमने। आका फरमा रहे हैं और फरमा रहे हैं कहो तो जन्नत की क्यारी में खेलते हुए फूल जैसे बच्चे तुम्हें दिखा दे, तुमने मना कर दिया। अय हाय खुदा की कसम क्या कहा हजरत खदीजा ने, मेरे मालिक हमें इस ईमान का कोई हिस्सा दे दे। कहो आमीन आमीन। हजरत खदीजा कहती हैं हमने इसलिए मना कर दिया कि दुनिया कल आइंदा कहती कि खदीजा को अपनी आंखों पर एतबार था और नबी की बात पर एतबार नहीं था। नबी ने फरमा दिया हमारी आंखें गलत देख सकती है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की बात गलत नहीं हो सकती। नबी फरमाते हैं कल मैदान महशर में जब सारे नबी सारे औलिया सारे सहाबा सारे अल्लाह वाले सब होंगे, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कल मैदान महशर में हाफिज कुरान के माँ, हाफिज कुरान नहीं, हाफिज कुरान के माँ बाप को, वालदैन को, माँ को भी और बाप को भी ऐसा ताज पहनाया जाएगा मैदान महशर में जिस ताज की चमक और रोशनी के आगे सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। सूरज दोपहर को निकले तो जरा देखना, एक मिनट सूरज से आंख नहीं मिला सकते हो। वो सूरज जो पूरी दुनिया को रोशन करता है करोड़ों मील दूर होकर, मेरे महबूब अल्लाह के आखिरी पैगंबर सारे जहानों के सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हाफिज कुरान के माँ बाप को ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिस ताज की चमक के आगे सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाएगी। इसी से अंदाज लगा लो हाफिज कुरान को क्या मिला। ये गरीब है, ये घर में खाने को नहीं था इसलिए हाफिज हो गया। ये 100 गालियों से बड़ी एक गाली है जो ये समझते हैं ये गरीब इसलिए भेज दिया मदरसे। अरे मियां किस्मत वाले आते हैं, खुदा की कसम किस्मत वाले आते हैं। अल्लाह जिसको चुनता है वो माँ बाप इंतहाई किस्मत वाले हैं।
जिनकी औलाद हाफिज़ कुरान हो, उनसे ज्यादा कीमती कौन, उनसे बड़ा दौलतमंद कौन है? हाँ भाई, इतना है कि ये सिक्का आखिरत में चलेगा, दुनिया में नहीं चलेगा। ये सिक्का कहाँ चलेगा? दुनिया में गुजार रही है जैसे गुजर रही है, खुदा की कसम, फिर आखिरत में तो यही मालदार होंगे। ऐसा और क्या क्या मिलेगा? ऐसा ताज कि जिसके सामने सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाए, इनसे बड़ा मालदार कोई है? फख्र करें माँ बाप तो उनका बच्चा हाफिज हुआ, और बच्चे भी फख्र करें। आज तो मुसीबत ये कि हम उलमा और हुफाज भी अपनी कीमत नहीं जानते, दुनिया को देखते तो ललचा जाते हैं कि क्या बचना है। फला की तनख्वाह डॉक्टर साहब रोजाना 50,000 कमाते हैं रोजाना, वकील साहब भी रोजाना 10-20,000 कमा लेते हैं, खाली 2 मिनट का मशवरा देते हैं और बढ़िया सी फीस ले लेते हैं। हम आप जी पूरे महीने में 5,000 मिलता है, कितने में? पूरे महीने में। अरे मियाँ हाँ ठीक है, तनख्वाहें बढ़ना चाहिए, बढ़ाने में तो आप ही बढ़ाएंगे। हमसे एक इंजीनियर साहब ने एक बार कहा था कि मौलाना 15-18 साल हो गए, हम भी चाहते हैं कि अपने बच्चे को हाफिज आलिम बनाए, लेकिन आज मैं अपने बच्चे को जेब खर्च 2,000 रुपए देता हूं, जेब खर्च खाली ऐसे खाने पीने की, कोई जिम्मेदारी नहीं। और अगर उसको हाफिज बना दे, आलिम बना दे, तो मदरसे में पढ़ाएगा तो उसको तनख्वाह 2,000 भी नहीं मिलेगी उस वक्त, तो अपने बीवी बच्चों को कैसे पालेगा? तो मैंने कहा बात तो सही, लेकिन चंदा देता कौन है? आप ही लोग तो देते हैं ना। अरे मदरसे आप ही लोग के चंदे से तो चलते हैं, तो अल्लाह की तौफीक से चलते हैं। आप भी चंदा अल्लाह की तौफीक के बगैर नहीं दे पाएंगे। अल्लाह आपका पैसा मदरसे में कबूल कर ले तो बजाय एहसान जतलाने के 2 रकात नमाज पढ़ा करो, मेरे मालिक आपने अपने दीन के लिए मेरा पैसा कबूल कर लिया, वरना बहुत से टहल रहे। अल्लाह बेनियाज हो, गैरतमंद है। अल्लाह को ऐसे लोगों का पैसा नहीं चाहिए जिनके दिल में दीन की इस्लाम की अजमत ना हो, बहुत से टहल रहे। तो आप चंदा बढ़ाओ, तनख्वाह बढ़ जाएगी, नहीं बढ़ जाएगी, लेकिन फिर भी दुनिया में औकात भी समझ ले कि मियाँ तुम्हारा सिक्का तो आखिरत का है। जब आखिरत में माँ बाप को ताज मिलेगा, तुमको मिलेगा, तब पता चलेगा कि मियाँ दुनिया में बड़े बड़े वकील और डॉक्टर इंजीनियर, अल्लाह सबको ईमान वाला बनावे, सबको जन्नत दे, लेकिन इनका कोई मुकाबला कर पाएगा? इनका कोई मुकाबला कर पाए? इनके पासंग बराबर भी होगा? वहां पता चलेगा अरे ये तो बहुत फानदार सौदा है, लेकिन यहाँ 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 ये ख्याल कर ले कि इससे बड़ी दौलत कोई नहीं। शेखुल हदीस मियां ज़करिया साहब अब्दुल्लाह ने लिखा, कुरान पढ़ने वाला पढ़ाने वाला हाफिज कुरान अगर दुनिया में कभी किसी को भी देख करके दौलतमंद, सनतकार, ओहदेदार किसी को देख करके अगर उसको ये ख्याल कभी हुआ कि क्या बतलाए, हमारे अब्बा ने हमको हाफिज बना दिया, वरना हम भी ये होते तो उसने कुरान की तौहीन की है, और कुरान की तौहीन कितना बड़ा जुर्म है समझ सकते हो? इससे बड़ा मालदार, ये अल्लाह की हिफाजत का वादा है। इन्ना नहनु नज़लना ज़िक्रा। एक तरफ सहाबा के बारे में हमने बहुत शॉर्टकट बताया कि उनका मकाम है क्या और नबी ने क्या क्या कहा, हमने तारीफों वाली सबर रवायत और कुरान की आयात नहीं सुनाई, खाली एक बात सुना दी नबी की कि कोई मेरे सहाबे को बुरा कहे तो अल्लाह की लानत तुम्हारे ऊपर है, ये इतना बड़ा बदमाश है। और कुरान की हिफाजत के बाद अल्लाह ने किया, क़यामत तक कुरान रहेगा, पूरे पूरे एक एक हर्फ के साथ रहेगा। सुनो आखिरी बात 5 मिनट की, दुनिया में किसी मजहब के पास अपनी किताब असली हालत में मौजूद नहीं, ईसाइयों के पास अपनी असली हालत में किताब मौजूद नहीं, यहूदियों के पास अपनी किताब असली हालत में, असली हालत जिस जबान में आसमान से वो किताबें उतरी, आज वो जबान दुनिया में कहीं मौजूद नहीं, तो उनकी किताब कहां से मौजूद होगी सिवाय कुरान पाक, सिवाय। एक वाकया सुन लो, मैं अपनी बात मुकम्मल करूं। एक बड़े आलिम, बहुत बड़े बुजुर्ग और बहुत बड़े दुनियावी तालीम के भी माहिर हैं, हजरत मौलाना ज़ुल्फ़िकार अहमद साहब उलमा जानते हैं, बड़े बड़े बहुत बड़े वक्त के खुतुब और वली, आलमी सतह के आलिम खाली। उन्होंने अपना वाकया अपनी किताब में लिखा, कई साल पुराना, कि अमेरिका में एक बार एक मजलिस हुई कुल मजाहिब, जिसमें हर मजहब के टॉप के उलमा इकराम मौजूद थे, ईसाइयों के टॉप के पादरी, यहूदियों के टॉप के उलमा, बुद्धिस्ट, हिंदू, मुसलमान, और मौजू सब्जेक्ट था कि हर
मजहब वाला अपनी मजहबी किताब से कुछ आयतें पढ़कर सुनाएगा। हर मजहब वाला अपनी मजहबी किताब से कुछ आयतें पढ़कर, जाहिर बात है आला तालीम याफ्ता लोग थे, कोई जाहिल नहीं थे। संजीदा मजलिस थी, धांधली वाली मजलिस नहीं थी कि पोरबंडा करके झूठ बोलो और इस्लाम पर अटैक करो और एतराजात करो जैसे आजकल हो रहा है। अल्लाह अकबर, सुनना और याद रखना। याद रखोगे ये बात, अगर नहीं सुनी सुनिए तो दोहरा देते हैं। याद रखोगे, अपने कुरान को समझो, ईमान क्या है, कुरान क्या है, नबी से ताल्लुक क्या है। पिछले सारे अदियान खत्म हो चुके हैं, अब सिर्फ एक रास्ता है जन्नत जाने का। कौन सा? जिसको लेकर आए हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिस पर चले हैं सहाबा, अब ताबीन तब ताबीन। हमारा ये एक सिलसिला है, इस सिलसिले से कटकर कोई बात काबिले कबूल नहीं। जमा हो गए बड़े बड़े टॉप के आला दिमाग और उस मजलिस का सदर मुसलमान नहीं, मजलिस की सदारत यहूदी कर रहा है या ईसाई? ये बात मैं भूल जाता हूँ, या यहूदी या ईसाई? ईसाई यहूदियों में कोई जो मजलिस का सदर है, सदर है मजलिस। मजलिस लग गई, टॉप के हर मजहब के उलमा आ गए। मौजू, हर मजहब वाला अपनी मजहबी किताब से कुछ पढ़ के सुनाएगा। हर मजहब वाला, मौलाना जुल्फकार साहब भी मजलिस में थे, उन्होंने खड़े होकर सदर मजलिस को मुखातब किया। सदर मजलिस को एक बात कहनी, मजमा खामोश, फरमाइए क्या बात कही। सुनो, मुतमईन हो अपने मजहब पर। आज हम दूसरों की नक्काली करके, हमारे नौजवान अपने चेहरे मोरे से लेकर जेहनो दिमाग तक पता नहीं किसकी किसकी नक्काली करके समझते हैं हम कामयाब है। अरे मियाँ, कामयाबी के सारे दरवाजे बंद हैं। अगर दुनिया और आखिरत की कामयाबी चाहते हो तो थाम लो दामन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और आ जाओ कुरानी हिदायत। तो मौलाना ने कहा कि एक गुजारिश, क्या कहने भाई? आज सारे मजहब के लोग जमा हैं, आसमानी मजहब के लोग जमा हैं, दावा है सबका आसमानी मजहब का, और अपनी अपनी मजहबी किताबों से कुछ पढ़ के सुनाएंगे। बस इतनी सी गुजारिश है कि जिस लैंग्वेज और जिस जबान में आसमान से वो किताब उतरी है उस जबान में सुनाऊं। जिस जबान में तौरात जिस जबान में उतरी, इंजील जिस जबान, जिस जबान में आसमान से किताब उतरी है उस जबान में सुना, मैं तर्जमा ना सुनाऊं। मालूम है वो धांधली की मजलिस नहीं थी, सदर मजलिस वो ईसाई है या यहूदी है? वो भरे मजमे में इतराफ कर रहा है, मिस्टर जुल्फकार सच्ची बात यह है कि इस वक्त दुनिया में कोई भी मजहबी किताब अपनी असली जबान में मौजूद नहीं सिवाय तुम्हारे कुरान के, कि जिस जबान में जिस लहजे में उतरी थी आज तक मौजूद है। यह है कुरान पाक, रब्बुल आलमीन ने ऐलान किया हमने उतारा, हम इसकी हिफाजत करेंगे। जरिया बनाए इन हुफाज को, तो इन हुफाज की कितनी कीमत है, इन उल्मा की कितनी कीमत है, इन कारियों की कितनी कीमत है। काश उल्मा को भी अपनी कीमत समझ में आए, हुफाज को भी अपनी कीमत समझ में आए और आपको भी इनकी कीमत समझ में आए। इसलिए मदरसे, अपने मदरसों की हिफाजत करो, इसलिए मदरसों को हटा दो तो सब कुछ कुछ दीनदार तो सब है लेकिन मुकम्मल दीन न हमारे घर में है, न हमारे मकान में है, न बड़े बड़े अफसरों के पास है, न डॉक्टरों वकीलों इंजीनियरों के पास है, न दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों के पास है। अगर पूरा कुरान और पूरा दीन कहीं महफूज है तो वह सिर्फ मदरसे हैं और उल्मा हुफाज हैं। इनकी जितनी भी कदर कर लो और जितना भी इनके साथ जुड़ जाओ उतना ही हमारे दुनिया में भी भला, आखिरत में भला। अल्लाह इस मदरसे को कबूल फरमाए, जो बच्चे हाफिज हुए उनको कबूल फरमाए, उनके माँ बाप को कबूल फरमाए, उनको असाज़ा को कबूल फरमाए। और आपने इस मदरसे से मोहब्बत की, ताउन किया, मोहब्बत की निगाह से देखा, मोहब्बत न होती तो इतनी रात को यहाँ अपना आते। अल्लाह पाक आपके आने को कबूल फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।